हाय फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों को स्वागत है। आज हम चलेंगे मेरा नया गाड़ी का पूजा करवाने के लिए नज़दीक की एक मंदिर में, जो मेरा घर से 2 किलोमीटर दूर है। तो आप सभी लोगों को मंदिर में ले जाएंगे और आप लोग लास्ट तक बने रहना, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा वीडियो। तो गाइस चलिए चलते हैं मंदिर की तरफ। मैं जाऊंगा बाइक में क्योंकि गाड़ी में जगह नहीं है, तो चलिए चलते हैं। पूजा के लिए क्या क्या आइटम चाहिए इस दुकान से हम लोग ले रहा हूँ। गाड़ी का पूजा होना है आज। मेरा घर से 2 किलोमीटर दूर में है ये चतुर्दश देवता मंदिर। अभी अंदर जाएंगे हम लोग, उधर पूजा होगा, उसके बाद गाड़ी का पूजा करवाएंगे। बहुत सुंदर मंदिर है। इधर साल में एक बार जुलाई महीना में मेला लगता है, बहुत बड़ा मेला लगता है। ये चतुर्दश देवता मंदिर है। इसमें कोई भी गाड़ी का यात्रा कराता है, इधर पूजा करवाता है। अभी पूजा का सामान लेके हम जा रहे हैं अंदर। इस दुकान से पूजा का सामान लिया। चलो अंदर चलो। ये चतुर्दश देवता मंदिर है। इसमें कोई भी गाड़ी का यात्रा कराता है, इधर पूजा करवाता है। और जुलाई महीना में इधर मेला होता है, जो 7 दिन के लिए बहुत बड़ा और सुंदर मेला होता है इधर। एक पूजा का सामान लेके हम जा रहे हैं अंदर। इस दुकान से पूजा का सामान लिया। चलो अंदर चलो। बहुत सुंदर एक तालाब भी है इधर। रात को लाइट वगैरह जलता तो बहुत सुंदर दिखता है। बहुत पुराना मंदिर है। इसमें चतुर्दश देवता मतलब चतुर्दश देवता बांग्ला में बोला जाता है, मतलब 14 मूर्ति है इसमें। 14 मूर्ति में 13 मूर्ति सोने का है। अच्छा সবাই লো সবাই লো। चलो पापा, अभी गाड़ी का पूजा होना है। चलिए गाड़ी के साइड में, इस साइड में भी एक मंदिर है, इसमें भी थोड़ा नमस्कार कर लेते हैं। चलो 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 जा। तो কিছু হবে না, কিছু হবে না। এখন ঠাকুর বলো করো, বলো করো। चलो अगरबत्ती और मोमबत्ती जलाया जाता है इस जगह पे। और जो चतुर्दश देवता जो जुलाई महीना में एक ही बार साल में निकलता है, इस मंदिर में रखा जाता है। अभी इस मंदिर में कोई मूर्ति है नहीं, इसमें रखा जाता है। पापा मैं कोথায় আছি देखो, टाटा दे दो, टाटा। दाঁড়াও दाঁড়াও, बोला हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? अभी हम लोग गाड़ी का पूजा करने आया हूँ। ये हमारा गाड़ी है पीछे तरफ, ठीक है। पूजा कर लो, पूजा पूजा पापा आई। चलो
ওদিকে যাও, সবাই দিকে যাও, ওদিকে যাও, ওদিকে যাও। अभी मेरा गाड़ी का पूजा करेंगे पुरोहित जी। ना ना এটা বাইন্দা দিব মনে পরে। হ্যাঁ संजय घोष हाँ जूता खोलो सबाई। खाना खिले जैसे मेरा कार का पूजा हो गया अभी। हो गया पूजा, अभी चलेंगे घर। हो गया पूजा, हो गया, हम चलेंगे अभी। सबको गाड़ी में बैठा दिया, मैं जाऊंगा बाइक में क्योंकि जगह नहीं है गाड़ी के अंदर। 2 किलोमीटर ही तो है, चला जाऊंगा बाइक में। जा जा। एक म्यूजियम भी इधर, मैं जूम करके दिखा देता हूँ। हवेली म्यूजियम भी है इधर। ग्राउंड है। जुलाई महीना में ये मेला होता है 7 दिन के लिए। आप लोग कभी भी आएंगे त्रिपुरा घूमने के लिए तो इस मंदिर में भी विजिट करके जाना, बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा एक ब्लॉग में इधर ही ख़त्म करेंगे क्योंकि गाड़ी तो चला गया। अभी मैं अकेला रह गया इधर बाइक में। अभी जाएंगे घर। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट्स करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, और अच्छा लगा तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फ्रेंड्स, वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।